हेलो गाइस, मैं उमेश और टेक्नोलॉजी कंपटीशन एग्ज़ाम। फ्रेंड, आज के वीडियो में पढ़ेंगे रीजनिंग से जुड़े बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो हर बार कंपटीशन के एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं। उससे पहले जो भी फ्रेंड इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और घंटी के निशान को दबा दें। तो फ्रेंड आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। पहला क्वेश्चन है, प्रश्न चिन्ह के स्थान पे कौन सी संख्या आएगी। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे 7 है और यहाँ पे 2, 14 ऐसे बहुत से अंक दिए गए हैं और एक खाली स्थान है जहाँ पे आपको भरना है। तो 7 दूनी 14 और 15 दूनी 30 और ऐसे कर कर के भरना है और यहाँ पे आएगा, इसका राइट आंसर होगा 135, क्योंकि 15 नवा 135 होता है, इसलिए इसका राइट आंसर होगा 35। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीचे दी गई आकृतियों में त्रिभुज की संख्या बताएं। तो इसका राइट आंसर होगा 6। आप गिन सकते हैं। इसी के साथ अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीचे दिए गए आकृतियों में कौन सी आकृति अन्य की तुलना से भिन्न है। तो इसका राइट आंसर होगा डी, क्योंकि इसमें 180 डिग्री कोण बनेगा। इसी का अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित संख्याओं की श्रृंखला में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर नीचे दिए गए 4 विकल्पों में से कौन सी संख्या आएगी। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड, ये 11 है, 13 है, 17, 19, 23, 25 और आगे क्वेश्चन मार्क है जहाँ पे आपको भरना है। तो जाहिर सी बात है, आप देख सकते हैं यहाँ पे 11, 9, यहाँ पे 2 अंक बढ़ रहा है। उसके बाद 13 के बाद से 17 4 अंक बढ़ गया। उसके बाद से 17 के बाद से 9 फिर 2 अंक बढ़ा है और 9 के बाद 23 फिर 4 अंक बढ़ा है और 23 हो गया। ठीक इसी प्रकार 25 के बाद से 4 अंक बढ़ेगा और इसका राइट आंसर होगा 29। अब देखते हैं, निम्नलिखित अक्षर श्रृंखला के नीचे दिए गए विकल्प में से श्रृंखला के लुप्त अक्षरों को सही अक्षर क्रम को ज्ञात कीजिए। तो आप देख रहे हैं फ्रेंड, इसमें AAA.BB फिर .AA.B.B और AAA.BB दिया हुआ है, जिसमें से हमको इसमें से भरना है। तो इसका राइट आंसर होगा, बता रहे हैं आपको, बी। इसका राइट आंसर होगा सी। आप देख सकते हैं यहाँ पे बी डालेंगे, उसके बाद दूसरे नंबर पे ए डालेंगे और फिर तीसरे नंबर पे बी डालेंगे और फिर बी डालेंगे। इसका मतलब कहने का मतलब है कि ट्रिपल ए, ट्रिपल बी, ट्रिपल ए, ट्रिपल बी ऐसा करके सभी बराबर होने चाहिए। अगला, दिए गए प्रश्न में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन क्या आएगा। तो आप देख रहे हैं, एक बनाया गया है चित्र, उसमें बहुत सी संख्या है और एक क्वेश्चन मार्क है जहाँ पे आपको भरना है। तो देख सकते हैं। तो जब भी ऐसी क्वेश्चन पूछे तो आप घबराएं नहीं। यहाँ पे 9 का स्क्वायर करेंगे 81 और फिर 5 जोड़ देंगे 86, लास्ट में 86 है। उसी प्रकार सबसे नीचे देखेंगे 3 का स्क्वायर करेंगे 9 और 4 जोड़ देंगे 13 आ रहा है। उसी प्रकार फिर बीच वाले पे 5 का स्क्वायर करेंगे 25 और 7 जोड़ देंगे 32। इसका राइट आंसर होगा 32। अगले क्वेश्चन देखते हैं, दी गई श्रृंखला में लुप्त पद ज्ञात कीजिए।
8 दूनी 16 और 1 घटा दिया गया है। ठीक उसी प्रकार 15 दूनी 30 और उसके बाद फिर 2 घटा दिया गया है। फिर 28 दूनी 56 और उसके बाद 3 घटा दिया गया है। तो ठीक यही रूल्स आगे फॉलो करेंगे और 53 को 2 से गुणा कर देंगे 6, तो आपका आंसर आ जाएगा 106। 106 में से फिर 4 माइनस कर देंगे 102। इसका राइट आंसर होगा 102। फिर अगला क्वेश्चन है ABZY, उसके बाद है CDXW, उसके बाद फिर है EFVW VU सॉरी VU। तो फ्रेंड इसमें आंसर एकदम साफ साफ दिख रहा है कि पहले 2 अक्षर पढ़ लेंगे AB और उसके बाद दूसरे नंबर में CD और उसके बाद EF। तो जाहिर सी बात है अगले क्वेश्चन मार्क्स के जगह पर GH आएगा। इसका राइट आंसर होगा D GHTS। उसके बाद ये लास्ट क्वेश्चन है, देख लेते हैं। दिए गए विकल्पों में से संबंधित संख्या चुनिए। 5, 20, 6 और क्वेश्चन मार्क है जो आपको भरना है। तो फ्रेंड इसका जवाब आपसे जानना चाहेंगे। अगर आपको आए तो कमेंट में लिखिए, और आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना न भूलिए, ताकि हर फ्रेंड मेरा वीडियो देखे और पढ़े लिखे। और अच्छा, मैं चाहता हूँ कि दुनिया के हर स्टूडेंट अच्छे से अच्छे नंबर से पास हो और सब जॉब करे। तो इसी के साथ मिलते हैं फ्रेंड अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, गुड, थैंक्स।